नमस्कार दोस्तों, मैं सॉल्यूशन मास्टर गब्लू आज कोई सॉल्यूशन लेकर नहीं। आज हम देखेंगे एक बहुत ही ज़रूरतमंद सामान की अनबॉक्सिंग। ये सामान हमको ये कोविड महामारी में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लगभग सभी का घर में ही है, लेकिन तो भी मैं अभी इसको अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे आप लोगों को। तो चलिए शुरू करते हैं। ये खोल के हमारे बॉक्स क्या है इसमें दिया है। मुंह लगाने के लिए ऐसे मुंह लगाते हैं। चलिए, पुराना वाला से तो क्वालिटी अच्छा ही लगता है। फ्लिपकार्ट से जो लिया था उसका सामान बहुत ही पतला था, लेकिन ये तो मेरे को क्वालिटी वाला लग रहा है। प्लास्टिक का है लेकिन क्वालिटी अच्छा है। चलिए, ये सामान तो पिछले वाला जो मेरे पास था उसमें भी था। ये है ये भी स्टीमर है, स्टीम निकलने वाला है, लेकिन ये क्या है, जैसे हमारा सैनिटाइजर का स्प्रे निकलता है ऐसे टाइप का इधर से निकलता है। चलिए, ये सामान नया है। इसमें ये जो सामान दिया है ये नोज़ में लगाता है, तो ये नया दिया है। इसमें थोड़ा सा कुछ तो है। ये तो मॉग है, इसी मॉग में पानी डालना है, इधर से स्टीम निकलेगा। एसी खाली कुछ है ही। चलो, क्वालिटी तो मेरे को अच्छा लगा पिछले से। दाम फ्लिपकार्ट से थोड़ा सा ज़्यादा है, लेकिन सामान तो अच्छा दिया है। ये मैं लोकल मेडिकल स्टोर से ख़रीदा। बोला है कि 6 महीने का वारंटी भी है, कुछ होने से तुरंत चेंज कर देगा। ये एसी ऑयल है, डायरेक्ट इसको करंट में लगाना है कि इसके अंदर कोई हीटर है, वाटर हीटर जैसा ही इसके अंदर है, तो बहुत जल्दी इसको पानी गर्म कर देता है। बहुत ही जल्दी देने का जस्ट 1 मिनट होते ना होते ही इसमें से स्टीम निकलना स्टार्ट हो जाता है। इसमें आपको अब नज़दीक आओगे तो आपको दिखाई देगा, इसमें वाटर लेवल का जो मैक्सिमम, मीडियम, मिनिमम लिखा हुआ है। तो मैक्सिमम के ज़्यादा इसमें देना नहीं, क्योंकि ये इलेक्ट्रिक सामान है, शॉर्ट सर्किट हो सकता है। इसलिए मैं तो सजेस्ट करूँगा हमेशा मीडियम में ही आप पानी दीजिए, क्योंकि इलेक्ट्रिक है, इस इलेक्ट्रिक को कभी विश्वास नहीं करना चाहिए। तो इसको लगाने का तरीका यही है दोस्तों। ऐसे लगाना है, डायरेक्ट पानी में देना है, फिर लेना है। तो ये तो गया। ये जो सामान है इसको आपको बोला ही था, ये आपको ऐसे लगाएंगे तो ये जो छेद दिखाई दे रहा है, इसी छेद से स्टीम निकलेगा। तो डायरेक्ट आप मुंह में ऐसे करके ले सकते हो। चलो, ये भी गया। ये सामान नया दिया है, मैं पहली बार देख रहा हूँ इसमें। पिछले वाला पहली बार मतलब मेरे पास जो पिछले का सामान था उसमें था नहीं, ये नया देखा। तो ये तो ऐसे लगाना है, मेरे ख्याल से लगता है ये भी है। ऐसे करके वो ले सकते हो। तो चलिए हम देखते हैं इसमें पानी भर के। इसमें पानी के साथ थोड़ा सा नमक, पानी में थोड़ा सा सॉल्ट हम दे देंगे, और चलिए देखते हैं। पानी लेके हम आ गए हैं। मैक्सिमम पानी हम डाले नहीं है, मीडियम तक डाले हैं। ये जो ढक्कन है देखिए, ढक्कन भी बहुत हार्डी है। तो चलिए लगाते हैं इसको। देखिए दोस्तों, स्टीम निकालना स्टार्ट हो गया। अभी आपको कैसे लेना है, इसको आप
बहुत ज़्यादा तेज है। जाने पर इतना तेज निकल रहा है। ठीक ही है, वर्किंग कर रहा है। चलिए देखते हैं ये सब में लगाने से क्या होता है। बहुत ज़्यादा निकल रहा है दोस्तों। एक बात तो आप लोगों को बोलना भूल ही गया था, ये जो चीज़ है इसमें कुछ नहीं है। एक वायर में तो जो लोहे का पात होता है वो लोहे का पात है, तो जो नॉर्मल ट्यूबवेल का पानी है उस पानी में रहेगा तो नॉर्मली ये स्टीम देगा। लेकिन जो नदी से पानी हम लोग लेके रिफाइन करके टाइम कॉल द्वारा पानी दिया जाता है, उसी पानी में कभी कभी क्या होता है ये स्टीम नहीं होता है, तो इसीलिए नमक देना बहुत ज़रूरी है। तो ये वर्क नहीं करे तो वायर ठीक है, सब ठीक है, लेकिन वर्क नहीं कर रहा है तो घबराने का कोई ज़रूरत नहीं है। इसमें थोड़ा सा पानी दे दीजिए, नमक दे दीजिए, और हो सके ये काम, हो सके नहीं 100% ये काम करना स्टार्ट कर देगा। तो चलिए इसको लगाते हैं और देखते हैं। चलिए निकलना स्टार्ट हो गया दोस्तों। इसमें तो पानी भी निकल रहा है, क्योंकि अब पानी बहुत ही कम दीजिएगा, क्योंकि पानी मैक्सिमम के ऊपर आ जाएगा तो एकदम बहुत ज़्यादा निकलेगा। हम तो मीडियम दिया तो भी ऊपर से पानी आ रहा है। अब इसको लेके अब ऐसे ले सकते हो। पूरा हाथ में भी कर सकते हो, बॉडी में भी कर सकते हो। मैं तो बोलूँगा ये मग से अच्छा यही बेस्ट है, इसमें ज़्यादा अच्छा लगता है। तो मेरा ये वीडियो कैसे लगा ज़रूर बताइएगा, और हाँ लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्राइब पक्का कीजिएगा, लाइक करना ही है। आप लोग लाइक करोगे तभी हम नेक्स्ट वीडियो बना पाएंगे। थैंक यू।